गुड इवनिंग स्टूडेंट्स। बेटा आप सभी बच्चे को मैंने कहा था ना कि आप सभी बच्चे अपना वर्क कंप्लीट करेंगे और अपनी डायरी और नोटबुक बेटा आपको रेगुलरली चेक करानी है। सबको समझ में आ गया? कोई भी बच्चा मुझे काम से नहीं करेगा, सभी बच्चे अपनी नोटबुक स्कूल में रेगुलरली चेक करवाएंगे। ओके स्टूडेंट, आप सभी को पता है ना बेटा, आप सभी के एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। 12 तारीख से आपके एग्जाम है, आपको लूज शीट पे करना है और नेक्स्ट डे वो मैम को सबमिट कराना है और एग्जाम आपकी हैंड राइटिंग में ही होना चाहिए। चलो बच्चों, लुक एट द ब्लैक बोर्ड एंड टुडे डेट इज, आज की डेट देखो आप सभी बच्चे, आज की डेट है बेटा 9/10/2029, अक्टूबर 2020 आज की डेट है और डे है फ्राइडे, FRIDAY फ्राइडे। और बेटा सब्जेक्ट क्या है? इंग्लिश। सब्जेक्ट क्या है बेटा? इंग्लिश। इंग्लिश में टॉपिक है आपका बेटा साउंड ऑफ ए ई। साउंड ऑफ क्या है बेटा? ए है और ई है। सबको समझ में आ रहा है बच्चों? तो आप सब बच्चों ने ये तो पहले भी कर चुके हैं, तो बेटा हम रिवीजन कर रहे हैं, रिवाइज कर रहे हैं। तो ये आपका क्या है? रिवीजन वर्क। तो सभी बच्चे यहाँ पे क्या लिखेंगे? RW। सबको समझ में आ गया बेटा? अब हम साउंड ऑफ ए पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? साउंड ऑफ ए। तो सभी बच्चे जोर से पढ़ें मेरे पीछे पीछे। FAN, फैन। किसका वॉवल? ए क्या है? हमारा वॉवल है। हमारे कितने वॉवल साउंड है बेटा? हमारे 5 वॉवल साउंड है, ए ई आई ओ यू। अभी हमने ए ई आई पढ़ा है, तो आज हम रिवाइज कर रहे हैं ए को और ई को। सबको समझ आ गया बेटा? तो पढ़ो FAN, फैन। तो ए क्या है? हमारा वॉवल साउंड है। HAT, हैट। CAP, कैट। कैट। MAT, मैट। MAT क्या होता है बच्चों? MAT, मैट। PAN, पैन। VAN, van। VAN, van। RAT, rat। RAT क्या होता है बच्चों? RAT, rat। RAT, rat। नेक्स्ट देखो बेटा, TAP, टैप। तो बेटा इसमें क्या कॉमन है? सब में ए कॉमन है। क्या कॉमन है बच्चों? ए। ये सभी वर्ड आपके कौन से साउंड के हैं? ए साउंड वर्ड्स है। कौन से साउंड वर्ड्स है बच्चों? ए साउंड वर्ड्स। सबको समझ में आ गया? रीड करो। फैन, हैट, कैप, मैट, पैन, वैन, रैट, टैप। सबको समझ में आ गया बेटा? ये सभी वर्ड्स कौन से साउंड वर्ड्स है बेटा? ए साउंड वर्ड्स। कौन से? ए साउंड वर्ड्स। अब हम करेंगे ई साउंड वर्ड्स। कौन सा बेटा? ई साउंड वर्ड्स। तो पढ़ो E डबल जी, एग। E डबल जी क्या होता है बेटा? एग। TEN, टेन। TEN, टेन। LEG, लेग। LEG, लेग। RED, रेड। RED क्या होता है बच्चों? RED, रेड। सबको समझ में आ रहा है बेटा?
बी ई डी बेड, बी डी बेड, पी ई टी पेट, पी जी पेट। सबको समझ में आया स्टूडेंट? चलो रीड करो। आप सभी बच्चे ये ए साउंड वर्ड्स हैं, ये आपके ई साउंड वर्ड्स हैं। आपको नोटबुक में साफ साफ हैंडराइटिंग में लिखेंगे सभी बच्चे। अब मेरे पीछे पीछे बोलो। एफ ए एन फैन, एच ए टी हैट, सी ए पी कैट, एम ए टी मैट, पी ए एन पैन, वी ए एन वैन, आर ए टी रैट, टी ए पी टैप, ई डबल जी एट, टी ई एन टेन, एल ई जी लेट, आर ई टी रेड, डब्ल्यू ई टी वेट, एच ई एन हैन, बी ई डी बेड, पी ई टी पैट। तो ये कौन सा साउंड वर्ड्स है? ए। और ये कौन सा साउंड वर्ड्स है बेटा? ई साउंड वर्ड्स। कौन से साउंड वर्ड्स? ए और ई आपने आज क्या करा है बेटा? रिवाइज करा है। तो दिस इज योर क्लास वर्क। ये आप सभी बच्चों का क्या है बच्चों? ये आप सभी बच्चों का क्लास वर्क है। आप क्लास वर्क में ए और ई साउंड वर्ड्स लर्न करेंगे अच्छे से। सबको समझ में आ गया स्टूडेंट्स? आपको ए और ई साउंड वर्ड्स अच्छे से लर्न करना है और साफ साफ हैंडराइटिंग में लिखना है। अब आप सभी बच्चे ओपन योर डायरी एंड नोट डाउन टुडे होमवर्क। आप सभी बच्चे डायरी में डेट डालो 9/10/2020 आज की डेट है। और सब्जेक्ट लिखो इंग्लिश। इंग्लिश लिखा बेटा आप सभी बच्चों ने? इंग्लिश लिख लिया। अब आप सभी बच्चे क्या करेंगे इंग्लिश में? साउंड ऑफ ए ई राइट एंड लर्न। आपको साउंड ऑफ ए और ई होमवर्क में लिखना भी है और याद भी करना है बेटा। ये तो आपका क्लास वर्क है। होमवर्क आपको नेक्स्ट पेज में फिर दोबारा से करना है। और मेरे पास आज भी बिल्कुल भी डायरी नहीं आई बेटा। मैं आपको डेली रिपीट कर रही हूँ। आपको डायरी होमवर्क लिखने के लिए दी है, घर में सजाने के लिए थोड़ी ना दी है। आप क्या करोगे उस डायरी का? आपको अगर होमवर्क लिखना है तभी तो आप नेक्स्ट क्लास में अच्छे से होमवर्क लिख पाओगे। आप अपनी हैंडराइटिंग में खुद अपनी डायरी लिखोगे। ठीक है बेटा? चलो अब एक बार पढ़ो। फैन, हैट, कैप, मैट, पेन, वैन, रैट, टैप। तो बेटा फैन क्या होता है? फैन मतलब पंखा, हैट मतलब टोपी, कैप को भी टोपी बोलते हैं, हैट को भी टोपी बोलते हैं। लेकिन जो हैट होती है वो राउंड सर्कल में होती है और जो कैप होती है वो इस तरीके से होती है। नेक्स्ट क्या लिखा बेटा मैंने? कैप, कैप को भी हिंदी में टोपी बोलते हैं। मैट, मैट मतलब चटाई। पैन, पैन क्या होता है बेटा? उसमें मम्मी पराठे बनाती है, आमलेट बनता है, एग बनता है ना, तो वो उस जिसमें बनाते हैं उसे क्या बोलते हैं? पैन। वैन, वैन मतलब गाड़ी। रैट, रैट मतलब चूहा। टैप, टैप मतलब नल। सबको समझ में आ गया सबके मीनिंग? नेक्स्ट देखो एग, एग मतलब बेटा अंडा। 10, 10 मतलब 10। काउंटिंग में 10 बोलते हैं ना, 1 0 10। 10 को हिंदी में क्या बोलते हैं? 10। लेग, लेग मतलब बेटा पैर। लेग क्या होते हैं? पैर को बोलते हैं। रेड, रेड मतलब लाल। रेड क्या है? कलर है। रेड रंग के लिए कौन सा रंग है बेटा? रेड कलर है। कलर का नेम है रेड। कौन से कलर का? रेड कलर। ये जो आप चुन्नी देख रहे हो कौन से कलर की है? रेड कलर।
गीला, बट मतलब क्या होता है बेटा, गीला। नेक्स्ट हैन, हैन मतलब मुर्गी, हैन मतलब क्या होता है बच्चों, मुर्गी। बेड, बेड मतलब बिस्तर, आप सोते हो ना बेड में, बेड क्या होता है, बिस्तर। पेट, पेट मतलब पालतू, बहुत सारे बच्चे अपने घर में पेट एनिमल्स पालते हैं। पेट एनिमल्स, पेट क्या होता है, पेट मतलब पालतू। सबको समझ में आ रहा है स्टूडेंट्स, पेट का मतलब क्या होता है, पेट मतलब पालतू। ओके स्टूडेंट, दैट्स ऑल फॉर टुडे। आप सभी बच्चे घर में राइट एंड लर्न करेंगे ए और ई साउंड वर्ड्स। ओके स्टूडेंट्स।